सब्सक्राइब करें डॉक्टर मासूम करीम चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट के। हेलो व्यूअर, मैं डॉक्टर मासूम करीम, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे खांसी या कॉफ के लिए एक होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में, जो कि नए या पुराने सभी प्रकार की खांसी के लिए काफी बेहतर काम करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप खांसी से संबंधित प्रॉब्लम से लेके परेशान हैं, या आपको खांसी बहुत ही ज़्यादा आते हैं, या आप खांसी के लिए बहुत ट्रीटमेंट इधर उधर ले चुके हैं, कोई रिजल्ट्स आपको नहीं देख रहे, तो दोस्तों आज के वीडियो में आप जरूर अंत तक बने रहिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम दिखाएंगे एक ज़बरदस्त खांसी या कॉफिंग ड्रॉप, जो कि काफ़ी बेहतर काम करते हैं आपकी खांसी को जल्दी या तुरंत या जो है जड़ से खत्म करने के लिए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करता है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बाजू में देखने वाले बेल की घंटी को भी दबा दीजिए, ताकि आगे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में जिस कॉफ सिरप या खांसी के लिए जिस कॉफ ड्रॉप के बारे में हम बात करेंगे, वो दोस्तों तुलसी भाषक ड्रॉप, क्योंकि दोस्तों ये ऐसी देव बनाते हैं, काफी मेडिसिन काफी अच्छे कॉफ ड्रॉप होते हैं, जो कि दोस्तों हमेशा हम रिकमेंड करते रहते हैं इस कॉफ ड्रॉप को, जो कि बहुत बहुत बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। इस मेडिसिन की और भी एक खासियत है कि दोस्तों कोई भी आसानी से ले सकते हैं, जो भी मेडिसिन लेने की इच्छा नहीं रखते हैं या देखते हैं कि मेडिसिन बिल्कुल नहीं लेना चाहते, बच्चे भी दोस्तों इस मेडिसिन को बहुत जो है शौक से लेते हैं। मतलब इसका टेस्ट ही अलग है। मतलब इसका ड्रॉप की जो खासियत है कि आप किसी भी प्रकार की बच्चे हो, बूढ़े हो, जवान हो, जो मेडिसिन बिल्कुल नहीं लेना चाहते, जो कि मेडिसिन लेने के बाद ही तुरंत से उल्टी कर देते हैं, तो उस प्रकार के लोगों के लिए काफ़ी बेहतर ये मेडिसिन है, जो कि दोस्तों इसका टेस्ट बहुत अच्छे हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं, इसको खोल के दिखा देते हैं कि इसमें किस तरह की शीशी में आपको देखने को मिलेंगे ये तुलसी भाषक कॉफ ड्रॉप। दोस्तों इस तरह की शीशी में आपको देखने को मिलेंगे तुलसी भाषक कॉफ ड्रॉप, जो कि दोस्तों इसका लेने की तरीका होते हैं, आपको दिन में 5 बार लेना है, 5 टाइम्स आपको लेना है, 15-15 बूंद करके, जो इसको ढक्कन को खोल लेने के बाद डायरेक्टली टंग। बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है, कुछ ही दिनों में आप कॉफ रिलेटेड प्रॉब्लम से बिल्कुल छुटकारा ले सकते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी कुछ खासियत, जो कि किस प्रकार की खांसी को ये ठीक करते हैं। दोस्तों इसमें वूपिंग खांसी जो आते हैं, वूपिंग खांसी के लिए भी काफी बेहतर काम करते हैं। इसमें जो लिखेगा है कि ब्रोंकाइटिस के लिए भी ये मेडिसिन आपको बहुत आराम देंगे। साथ साथ इन्फ्लुएंजा, सर्दी खांसी के लिए भी, तो या कोई कंडीशन में क्यों ना हो, तो इन्फ्लुएंजा के लिए भी काफी बेहतर काम करते हैं। तो ये एलर्जी कॉफ के लिए भी काफी बेहतर काम करते हैं तुलसी भाषक कॉफ ड्रॉप। और दोस्तों ये मेडिसिन आप चाय के साथ भी पी सकते हैं। अगर आप चाय पीते हैं तो उस टाइम आप 10 से 15 बूंद लेके आप चाय को पी सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे कि इस कॉफ ड्रॉप में कौन सी होम्योपैथी मेडिसिन की मिलावट की जाती है। दोस्तों इसमें सबसे पहले मिलाया जाता है जास्टेसिया, जो कि काफी बेहतर काम करते हैं। मिलाया जाता है इसमें बेलेडोना, मिलाया जाता है दोस्तों ब्रायनिया, डोसेरा, या दोस्तों ओसियम, डलकामारा, तो स्पोंजिया, इस तरह की कुछ बेहतर मेडिसिन मिला के इस कॉफ ड्रॉप को बनाए जाते हैं। दोस्तों ये था कुछ इस कॉफ ड्रॉप की रिव्यू। दोस्तों अगर आप इस मेडिसिन को लेना चाहते हैं तो सभी बड़े होम्योपैथी मेडिकल स्टोर में आसानी से मंगवा सकते हैं। हमारे यहाँ से भी, यानी हमारे मेडिकल स्टोर से भी आप इस मेडिसिन को मंगवा सकते हैं। बाय कोरियर हम आपके घर भेज देंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। साथ साथ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश और मस्त रहिए।